अस्सलाम वालेकुम। लें जी व्यूअर्स, महबूब खटक भाई आए हुए हैं जी एबटाबाद से मेरे पास। मुर्ग पसंद आया था, महबूब भाई कह रहे थे जी इसके साथ एक वीडियो बनानी है। आप लोग भी शौक करें, महबूब भाई शौक करें जी। माशाल्लाह जी, आप देख सकते हैं इसके आंख, ताज, नोक कमाल की चीज़ है। अल्लाह फहद भाई को नसीब करे, यकीन करे ऐसी मयार की आंख हमने पहले कभी नहीं देखी। छोड़े महबूब भाई, नीचे भी शौक कराते हैं। घास का ये भी फायदा है, मुर्गे जरा इसमें खुश रहते हैं। हाँ जी, बड़ी अच्छी रहती है।